हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसर्च टू ऑल पे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इन दिनों में फ्लू, कफ, एलर्जी, फीवर, डस्ट और कोल्ड हद से ज्यादा बढ़ चुका है, जिससे कि हमें आए दिन कोई ना कोई प्रॉब्लम्स होती रहती है। इसी वजह से आज हम आपके लिए लाए हैं मोंटेरेल टैबलेट का रिव्यू। इस टैबलेट की हेल्प से आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये टैबलेट कैसे लेनी चाहिए, कब लेनी चाहिए, इसके यूजेस, इसके साइड इफेक्ट्स, इसके प्रिकॉशंस और ये हमारी बॉडी में कैसे काम करती है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि हम आपके लिए मेडिसिन से रिलेटेड और भी जानकारी आप तक पहुंचा सकें। चलिए शुरू करते हैं। इसकी एमआरपी 165 रुपीज है। मोंटेरेल टैबलेट सिप्ला का बनाया हुआ प्रोडक्ट है और इसके अंदर मोन्टेलुकास्ट 10 mg और लिवोसिट्रिजिन 5 mg होता है। लिवोसिट्रिजिन एंटी हिस्टामिन सोल्ट मेडिसिन के ग्रुप में आता है, जो कि एलर्जी रिलेटेड प्रॉब्लम, एलर्जी रिलेटेड फीवर, नॉर्मल और हैवी एलर्जी, डस्टिंग एलर्जी एटसेट्रा, इन सब प्रॉब्लम्स में यूज किया जाता है। मोन्टेलुकास्ट 10 mg ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट सोल्ट मेडिसिन के ग्रुप में आता है, जो कि अस्थमा प्रॉब्लम, नॉर्मल और हैवी एलर्जी, एलर्जी रिलेटेड फीवर को रोकने के लिए यूज किया जाता है। चलिए अब इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं, जैसे कि एलर्जी डिसऑर्डर, सांस फूलना, सर्दी जुकाम, इचिंग प्रॉब्लम, कफ, डस्टिंग प्रॉब्लम और डस्टिंग एलर्जी एटसेट्रा। इस सब में आप इस टैबलेट को बहुत आसानी से ले सकते हैं। और कोशिश करें कि आप ज्यादा से ज्यादा मास्क का यूज करें, जैसे कि N95 मास्क और डेटॉल मास्क मार्केट में अवेलेबल हैं। ये मास्क आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। इससे आपको लूज मोशंस हो सकते हैं, थकान हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, हेडेक हो सकता है, आप डिप्रेस्ड हो सकते हैं और स्टमक पेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है एटसेट्रा। अगर ये टैबलेट आप लेना स्टार्ट करते हैं या इस टैबलेट को आप कंटिन्यू खा रहे हैं, तो अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम होती है तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। चलिए बात करते हैं इसके प्रिकॉशंस के बारे में, जैसे कि अगर आपको ड्रग एलर्जी, ब्लड इन्फेक्शन, लीवर डिसऑर्डर, ब्लड कैंसर, एलर्जी और किडनी डिसऑर्डर, अगर आपका इनमें से कोई भी ट्रीटमेंट चल रहा हो तो मोंटेरेल टैबलेट ना लें, क्योंकि इससे आपकी हालत और बिगड़ सकती है। इस टैबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। चलिए बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में। अगर ये टैबलेट आप लेते हैं तो 13 साल से ज्यादा की एज के बच्चों को ही दें। ये टैबलेट बच्चों को ट्वाइस अ डे डेली दे सकते हैं, यानी दिन में 2 बार, एक सुबह और एक शाम। और एडल्ट्स के लिए थ्राइस अ डे डेली ले सकते हैं, यानी दिन में 3 बार, एक सुबह, एक दोपहर और एक रात में आप ले सकते हैं। इस टैबलेट को कुछ खाने के बाद ही लें। तो ये था मोंटेरेल टैबलेट के बारे में। ये टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको किसी भी पॉइंट पे अच्छी लगी हो तो, या आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।